हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपके पशुओं के मुंह के अंदर छाले हो जाते हैं या किसी भी वायरल इन्फेक्शन की वजह से या अदर कोई इस तरह का इन्फेक्शन यदि आपके पशु में हो जाए जिससे वो छाले होकर के आपके पशुओं के मुंह के अंदर फूट जाते हैं, जिसकी वजह से आपके पशुओं के मुंह के अंतर्गत घाव हो जाते हैं। जिस तरह से आपको एक गाय दिख रही है, इस गाय के मुंह के अंतर्गत छाले हैं, जो मुंह से झाग भी आ रहा है, तो इस तरह के केस बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं और पशुपालकों की बार बार शिकायत आ रही है कि इस तरह की मेडिसिन बताएं जिससे पशुओं को बहुत जल्दी रिलीफ मिले। और अल्सर जैसा बन जाता है जिससे क्या है कि आपका पशु मुंह से चप चप की आवाज़ भी निकालता रहता है। कई बार क्या होता है कि आपके पशुओं में इसके साथ ब्लड मिला हुआ भी डिस्चार्ज निकलता रहता है, जिससे आपका पशु जिस प्रकार से कोई दाना मिश्रण या खाना आपका पशु बिल्कुल भी नहीं खा पाता है, या जिससे क्या है कि बहुत ज़्यादा दिक्कत पशु में देखने को मिलती है। तो इसके लिए कौन सी इस तरह की मेडिसिन उपयोग में लेनी चाहिए यदि आपके पशु में किसी भी तरह का मुंह के अंतर्गत इन्फेक्शन हो गया है या घाव हो गया है, तो इसके लिए मैं आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा। यदि वह मेडिसिन यदि आप अपने पशुओं पर उपयोग में लेंगे तो आपको ज़रूर रिजल्ट देखने को मिलेगा। क्योंकि इस तरह से और अदर जो एलोपैथिक मेडिसिन है उनके बारे में तो मेरे चैनल पर डिटेल से वीडियो बनी हुई है किसी भी तरह की, और आयुर्वेदिक दवाओं के बारे में भी मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है, एफएमडी के बारे में, या आपके पशु में वायरल इन्फेक्शन यदि मुंह के अंतर्गत हो जाए तो कौन सी इस तरह की दवा उपयोग में लेनी चाहिए। तो मैं जो आपको बता रहा हूँ वह है मर्क्यूरियस सालुबिलियस, जो आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिख रही है। ये 200 पोटेंसी के अंतर्गत आपको ये होम्योपैथिक दवा आपको उपयोग में लेनी है। इस दवा को कैसे लेना है, आपको एक साथ 5 बूंद आपके पशुओं के मुंह के अंतर्गत डालनी है। दिन में 3 से 4 बार, हर 4-4 घंटे के बाद में आप इस दवा को मुंह के अंतर्गत पशु के मुंह के अंतर्गत डालें। और जब भी आप ये डालेंगे तो आपके पशु में लगातार आपको ये देनी है 5 दिन तक। यदि आप ये होम्योपैथिक दवा अपने पशुओं में 5 दिन तक प्रयोग करेंगे तो मैं कह रहा हूँ कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। यदि आपके पशु में कई प्रकार की दवा यदि आप प्रयोग ले चुके हैं फिर भी आपके पशु में मुंह के अंतर्गत छाले सही नहीं हो रहे हैं और कई दिन बीत चुके हैं फिर भी आपका पशु सुचारू रूप से खाना पीना नहीं कर रहा है, तो आप ये मर्क्यूरियस सालुबिलियस 200 पोटेंसी में लें और दिन में 4 बार आप अपने पशुओं के मुंह के अंदर डालें। लगातार 5 दिन आप दें, किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन या मेडिकल पर आपको ये उपलब्ध हो जाएगी, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। इसी तरह से मैं आपको अलग भी जो समय समय पर आपको अलग जो होने वाली बीमारी है उनके बारे में होम्योपैथिक मेडिसिन की दवा के बारे में रही बात। ये होम्योपैथिक मेडिसिन आप प्रेग्नेंट पशु को भी दे सकते हैं, इसमें किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट आपके पशुओं में देखने को नहीं मिलेगा। जब ये दवा दें तो आप अपने पशुओं को थोड़े समय तक आप कुछ खिलाए पिलाए नहीं, इस बात का जरूर ध्यान। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।